तो हमें लेंटर तुड़वाना पड़ा क्योंकि हमें लगवाना है एसी। एसी लगवाने की खास वजह सूरज देवता का गुस्सा जैसा कि हिंदुस्तानियों का पाकिस्तानियों के प्रतीक बढ़ रहा है। एसी में साल लगी ऐसी आवाज़, ये सुनकर गए हम डर और हमारा छोटा वाला भी भैया डर गया। और फिर हम आगे ऊपर। ऊपर आने के बाद जो सीख रहा काम, अगला एसी किसी को भी लगवाना हो तो कमेंट करना, हमारा छोटा भाई लगाएगा कि सबके घर में, ठीक है जी। तो भाई हर ने कर दिया छत में छेद और फिर लगा दिए दीवार पे 2 सींग, जो सींग मेरी ओर को मुझे मारने को भग रही हैं। पर मैं इतनी आसानी से थोड़ी मारूंगा, पहले तुम पे वीडियो भेज दूँ।